डरावनी और अजीब घटना। आप इमेजिन कीजिए कि आप अनंत अंतरिक्ष में अकेले ट्रैवल कर रहे हैं अपने स्पेसक्राफ्ट से। एकदम से आपको कुछ टकराने की आवाज़ आती है। यही हुआ था चाइना के एस्ट्रोनॉट यांग लुई के साथ अपने पहले स्पेस फ्लाइट 2003 में। वह अपने शटल में बैठे थे कि उन्हें अचानक बाबा कुछ टकराने की आवाज़ आती है। उन्होंने बताया कि वो आवाज़ एक लोहे की बाल्टी पर हथौड़े से मारने जैसी थी। उन्होंने जाँचने की कोशिश की कि वह आवाज़ बाहर की तरफ से आ रही है या अंदर की तरफ से। उन्होंने पाथहोल से देखा लेकिन उन्हें कुछ पता नहीं चल पाया। जब वह अपने मिशन से वापस धरती पर पहुँचे तो उन्होंने ये बात एक्सपर्ट को बताई, लेकिन वह एक्सपर्ट को एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि वह आवाज़ एग्ज़ैक्टली कैसी थी। इस हादसे के बाद भी काफ़ी चाइनीज़ एस्ट्रोनॉट ने ऐसी ही आवाज़ सुनने का दावा किया।